भीषण बारिश से आगरा के निकट राष्ट्रीय राजमार्ग नंबर 2 पर भीषण जलभराव से लगा भीषण जाम, सैकड़ों वाहन फंसे। राष्ट्रीय राजमार्ग पर जल निकासी का साधन न होने से उत्पन्न हुई समस्या। जाम में फंसे वाहन चालक रोटी पानी को तरसे। न्यूज़ ऑफ इंडिया 201 चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल बेल दबाएं। विशेष विवरण के लिए डिस्क्रिप्शन में जाएं। संपादक घनश्याम सिंह, समाचार संकलन सहयोग चालक अरविंद यादव।